नमस्कार दोस्तों, ज्ञान की बात में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारा आज का ये वीडियो उनके लिए है जिनको बार बार सर्दी होते रहती है। अगर वो सादे पानी से चेहरा भी धो लेते हैं फिर भी उनको सर्दी हो जाती है। कभी बाहर आइसक्रीम खा लेते हैं फिर भी सर्दी हो जाती है। मौसम बदलते ही उनको सर्दी, फ्लू, बुखार, खांसी ये सब शुरू हो जाता है। तो दोस्तों, ये वीडियो उनके लिए है जिनको बार बार सर्दी होते रहती है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको इसका उपाय बता देता हूँ कि कैसे आपको इन सभी चीज़ों से बचना है। दोस्तों, बार बार सर्दी और ज़ुकाम होने से छुटकारा पाने के लिए आपको क्या करना है, एक गिलास गर्म दूध लेना है। उसमें 2 चुटकी जीरा पाउडर और 2 चुटकी काली मिर्च का पाउडर डाल के अच्छे से मिक्स करके सुबह शाम दिन में 2 बार पीना है। अगर आप ऐसा करते रहेंगे तो आपकी जो बार बार सर्दी होने की समस्या है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर आपकी किसी भी फ्रेंड को सर्दी या जुकाम की समस्या रहती है तो उन तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।